हेलो गाइस, इट्स अ लेजी संडे और लिटरली मैंने 1 आवर अगो ये डिश बना के खाई है। आज हम बना रहे हैं गोरमेस्तान का सोरगम ब्रेड से चीज चिली टोस्ट। दिस इज एब्सोल्युटली सॉफ्ट ब्रेड, जैसे कि आप देख सकते हैं, टोटली ग्लूटेन फ्री एंड जिनको ग्लूटेन एलर्जी है उनके लिए ये बेस्ट है। तो सबसे पहले मैंने जो है ब्रेड पे थोड़ा बटर लगाया, उसके बाद मैंने थोड़ा ऑरिगेनो डाला बिकॉज अ ब्रेड हैज टू बी फ्लेवरफुल। देन आई ग्रेटेड द चीज, जस्ट इंश्योरिंग कि हर जगह पे चीज अच्छे से स्प्रेड हो। मुझे चिलीज बहुत पसंद है, इसलिए मैंने इतनी चिलीज डाला है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। देन आई पुट अ पैन, अ लिटिल बिट ऑफ बटर वंस अगेन, एंड ओल्ड स्टाइल जैसे हम करते हैं, मैंने पैन को लिड से कवर कर दिया एंड जस्ट केप्ट इट फॉर 2 to 3 minutes एंड आवर चीज चिली टोस्ट इज रेडी। इफ आई हैव टू रिव्यू दिस, मैंने ऑफ कोर्स ऊपर और थोड़ा ऑरिगेनो डाला। इफ आई हैव टू रिव्यू दिस, इट वाज एक्सट्रीमली डिलिशियस, यमी, और ये मैदे जैसा जरा भी हैवी नहीं लगता।